दोस्तों आज पहले ये पाकिस्तान की वीडियो देखते हैं और उसके बाद इस पे इंडियंस ने कमेंट्स करे हैं तो वो पढ़ेंगे। वीडियो को जल्दी से लाइक और सब्सक्राइब कर लेना। लेट्स गो। साइलेंसर के नीचे किक नहीं जानी चाहिए और किक जो ना मारी भी नहीं, छुआड़ा मारा, चेक कर, चैलेंज है पूरे, जिसने कर दिया ना बाइक। आइए देखते हैं, बैठ मजा आएगा। भाई एक बार रॉयल एनफील्ड भी ऐसे स्टार्ट करके दिखा दे। स्टार्ट का तो पता नहीं, तेरे चूतर जरूर टूट जाएंगे। इसे कहते हैं गांड का जोर लगाना। गैंड में ले ले अब इस किक को। भाई आपके बम में तो बहुत दम है। कल ये अपनी लुल्ली से स्टार्ट करेगा।